तो नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेके आए गोदरेज का कंप्रेसर है और एक अपना ट्रूकोल के अंदर आता है जो हवाई कंपनी का कंप्रेसर है। दोनों में क्या फर्क है, क्या अंतर है, कौन सा लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए, कौन सा ब्रांडेड है, कौन सा ब्रांडेड नहीं है, कौन सा कॉपर का, कौन सा एल्यूमिनियम का। तो भाइयों आज इसी पे आपको बताएंगे, आज ये वीडियो इसी पे बनाई हुई है। तो भाइयों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। जो अपना गोदरेज का कंप्रेसर आता है, जैसे G1 हो गया, G2 हो गया, G3 हो गया, दोनों तीनों की साइज सेम आती है पहले बात तो। और इसके अंदर जो कंप्रेसर आता है उसकी जो नॉइज़ है, थोड़ी सी आवाज़ ज़्यादा करता है उसका कंप्रेसर, और थोड़ा सा पावरफुल कंप्रेसर आता है, हम मान सकते हैं इस चीज़ को। और ऐसे अपन चले अब हवाई पे, तो हवाई की एक तो साइज आएगी, वो बिल्कुल स्मॉल साइज आएगी। आप किसी भी छोटे फ्रिज में यूज कर सकते हो उसे, जैसे अपना हो गया, जैसे छोटा बड़ा फ्रिज आता है जो कि रूम फ्रिज आता है, उसके अंदर आप हवाई का कंप्रेसर लगा सकते हो। वाटर डिस्पेंसर है, उसके अंदर आप हवाई का कंप्रेसर लगा सकते हो, क्योंकि साइज है वो काफ़ी छोटी आती है भाई। तो इसी तरह से इसका काम है। और भाई इसकी जो साइज हो गई, अब इसके बाद चलते हैं इसका कंजप्शन, लाइट कंजप्शन। 0.3 एम्पीयर इसका है, 0.7 एम्पीयर इसका है, जैसे कि 0.6 भी मान सकते हो आप इसका एम्पीयर। इसका 0.3 और लोड भी आते हैं इसका 4, इससे ज़्यादा इसका एम्पीयर नहीं जाएगा। इसके अंदर आपको कैपेसिटर साथ में मिलेगा, इसके आपको कैपेसिटर साथ में नहीं मिल पाएगा। तो भाइयों इसके अंदर जो सबसे मोटी है वो जो चीज़ है वो ये बताऊंगा मैं। जो अपना गोदरेज का कंप्रेसर आता है वो एल्यूमिनियम के अंदर आता है, और जो अपना हवाई का कंप्रेसर आता है वो कॉपर के अंदर आता है। अब आप सोच रहे होंगे भाइयों ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ये तो कंपनी है। लेकिन भाई हमने खुद ने प्रैक्टिकली चेक किया है। हमने इस कंप्रेसर को जैसे ही 1 ईयर भी नहीं हुआ था, लगभग 8 महीने बाद ही कंप्रेसर खराब हो गया था, तो हमने उसको काट पीट के चेक किया, तो ये एल्यूमिनियम का कंप्रेसर निकला था। तो भाई ये मैं नहीं कहूँगा कि सारे कंप्रेसर ऐसे आते हैं, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि गोदरेज का G1 जो कंप्रेसर था वो एल्यूमिनियम निकला था। जिसके बाद चलते हैं हम हवाई। इसकी रिकम्प्लेंट नहीं है भाई, वो मार्केट में इसकी रिकम्प्लेंट बिल्कुल भी नहीं है प्रॉब्लम। तो भाई इसकी रिकम्प्लेंट नहीं है। उसके बाद चलते हैं, जैसे कि अपना गोदरेज आ गया। गोदरेज हमेशा अपडेट देता रहता है, तो अब पता नहीं है इस सीजन में कि हो सकता है इसके अंदर कॉपर आ रही हो, या हो सकता है वो एक डिफेक्टिव पीस हो, उसके अंदर एल्यूमिनियम आया हुआ हो। ये कंपनी है जो मेड इन इंडिया है। ये कंपनी है जो कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग होती तो इंडिया में ही है, लेकिन ये है बाहर की कंपनी। और उसके बाद चलते हैं, जैसे कि ये कंप्रेसर है, इसकी कंप्लेंट क्यों नहीं है, क्योंकि भाई ये हमेशा लोड पे चलता है कंप्रेसर। इसके अंदर आपको चोकिंग वाली कोई परेशानी नहीं आएगी, क्योंकि इसका जो प्रेशर है वो बहुत हेवी प्रेशर है इसका। वो लगभग आप इसको लगा के 8-10 साल देखने की जरूरत नहीं है। अब चलते हैं अपने गोदरेज पे। गोदरेज का ये है, जैसे अपन LG को लेते हैं, अपन गोदरेज और हवाई को निकाल दो, उसके बाद ले लो आप LG को। LG है, तो LG के अंदर ये होता है, कई बार LG का कंप्रेसर क्यों महंगा आता है। 200 रुपये महंगा कंप्रेसर आता है, ज़्यादा फर्क नहीं है। 200 रुपये महंगा कंप्रेसर आता है, लेकिन वो 200 रुपये महंगा क्यों आता है और चलता क्यों है इतने लॉन्ग टाइम। यही कहानी है, क्योंकि वो उसका जो बनावट है, उसके जो वायर है वो काफ़ी हैवी ड्यूटी आते हैं, इसलिए वो बहुत लॉन्ग टाइम के लिए आता है। उसी तरह से हवाई का भी है। तो भाइयों हमने दोनों का कंपैरिजन कर दिया है। अगर आपको दोनों में से जो अच्छा लगे वो लगाए, लेकिन हमारा कहने का मतलब यह है कि आप इसको, इस कंपनी को भी लोकल ना माने। ये काफ़ी अच्छा है, इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। हम यूज़ भी ज़्यादातर हवाई करते हैं। तो भाई ये कंप्रेसर हमने गोदरेज का बता ही दिया है। अगर दोनों में से आपको जो अच्छा लगे वो लगाए। और ये अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम। ओके।